राजधानी में मानसून आने में कुछ दिन शेष हैं। ऐसे में मानसून से पहले ही बारिश होने से मौसम सुहाना हो गया है। सोमवार को सुबह से ही आसमान में बादल छाए रहे। दोपहर बाद तेज हवाओं के साथ आंधी चली। इसके साथ ही कई इलाकों में हल्की बारिश ने लोगों को गर्मी से राहत दी। हालांकि उमस भरी गर्मी ने लोगों को परेशान किया। मौसम की मेहरबानी इस पूरे सप्ताह तक जारी रहेगी। मौसम विभाग ने इस पूरे सप्ताह बारिश का अनुमान जताया है। वहीं मंगलवार के लिए बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है।